वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की वीडियो इलेक्ट्रिकल सर्किट जोन में आयरन के ऊपर है, इस्त्री के ऊपर है। अगर आपके घर में आयरन आपसे गिर जाए या बच्चों से गिर जाए, उस सूरत में इसके अंदर से साउंड आना शुरू हो जाएगा। इसके अंदर से जो स्क्रू होते हैं वो लूज हो जाते हैं, कभी कभार वो खुलकर अंदर गिर जाते हैं, जिसकी वजह से आप जब उसको हिलाते हैं तो साउंड पैदा करती है। इसकी टू टाइप की जो है प्रॉब्लम होती है, एक तो एक्सटर्नल होती है, एक इंटरनल होती है। एक्सटर्नल क्या होती है, ऊपर आप कवर को खोलेंगे, उसके ऊपर 2 स्क्रू लगे होंगे, उसको आप टाइट करेंगे, तब तो ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, तो ठीक है। नेक्स्ट जो होगी इसके अटंडर, इसके अंदर जाकर इसकी जो बेस होती है उसका स्क्रू लूज हो गया होता है या इसके अंदर गिर जाता है। गिरने की वजह से, प्रेशर की वजह से इसको आप घर में कैसे रिपेयर कर सकते हैं, वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए। मैंने स्टेप बाय स्टेप तमाम चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। इसका एक स्क्रू इसके बॉडी के अंदर रह गया जिससे ये साउंड पैदा कर रहा था और ये वाइब्रेशन कर रहा था। जब इसको हम ऑपरेट करवाते थे, जब कपड़े इस्त्री किए जाते थे, तब ये इसके अंदर से साउंड आता था। अनबैलेंस ही होकर ये कपड़े इस्त्री कर रही थी। इसको मैंने खोल कर इसकी रिपेयरिंग की, इसकी एडजस्टमेंट की और इसको टेस्ट लैम्प से चेक करके आपको शो करवाया कि ये कैसे इसकी अंदर से शॉर्ट तो नहीं है। इसको रेत मार की मदद से, रेती की मदद से, फायर की मदद से इसको साफ किया इसके थर्मोस्टेट को, ताकि आप अपनी जब इस्त्री को खोलें ये तमाम चीज़ें करके अपनी इस्त्री को दोबारा क्लोज करके नॉर्मल रूटीन के मुताबिक इस्तेमाल कर सकें। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आपके लिए एज ए नॉलेज है। डियर फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो मैंने आपको एक्सप्लेन की उसमें ये चीज़ है कि देखें, अक्सर हमारी अंदर से जो स्पेयर है ना, ये आवाज़ आता है या एडजस्टमेंट नहीं होती। कभी कभार हमारे ये वे स्क्रू लूज़ हो जाते हैं गिरने की वजह से या कोई प्रॉब्लम क्रिएट होने की वजह से, या बच्चे ज़्यादा इसको इस्तेमाल करते हैं या आगे पीछे करने की वजह से ये ना हमारे स्क्रू लूज़ हो जाते हैं। अभी ये एक्सटर्नल वाले स्क्रू तो टाइट हैं, इंटरनल वाले स्क्रू जो है इसकी बेस के अंदर जो लगे हैं वो लूज़ हैं, उसकी एडजस्टमेंट करेंगे। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आपके लिए एज ए नॉलेज है। डियर फ्रेंड, फर्स्ट ऑफ़ ऑल पहले इसकी बैक साइड से हमने कवर उतार लिया है और इसकी जो पावर है इसको अलहदा करेंगे ताकि इसका फ्रेम उतर सके इजीली। ये इसकी जैसे ही पावर उतारेंगे, 2 वायर्स होती हैं, एक हमारी इंडिकेटर की वायर होती है इसके अंदर, और ये हम उतार लेंगे, ये अलहदा कर लेंगे। उसके बाद ये फ्रेम के 2 स्क्रू हैं, इसको हम खोलेंगे। ये हमारा प्लास्टर का फ्रेम होता है, ये कास्टर प्लास्टर होता है, ये बड़ा इजीली टूट भी जाता है, एहतियात से तो आपने खोलना है। और जैसे इसको आप खोल लेंगे, डियर फ्रेंड्स, जैसे ही हमने ये फ्रेम खोल लिया, ये देखें ये फ्रेम खोल लिया है, ये इसके ऊपर वाला कवर को खोल लिया है, और ये देखें ये जो हमारी बैलेंसिंग रखने के लिए जो पॉइंट होता है इसको हम खोलेंगे। या आप घर में भी इसको इजीली रिपेयरिंग कर सकते हैं। ये देखें ये वाशर थी इसके अंदर, ये हमने निकाल ली है और ये इसको हम टाइट करेंगे। ये देखें काफ़ी चीज़ें इसके अंदर अटैच हैं। ये हम चेक करने के बाद देखें ये हमारा कवर उतर गया, ये हमारी बेस उतर गई है, ये हमारा दूसरा कवर उतर गया। ये इसके ऊपर वाला कवर उतार के हम इसको टाइट करेंगे। जब आप आयरन को खोलने की कोशिश करें, ये रेती है और इस फायर है, इसकी मदद से आप इसकी थोड़ी सी सफाई कर लें ताकि आपकी ये इस्त्री के अंदर जो थोड़ा बहुत कॉन्टैक्ट है इसके मेक हैं वो प्रॉपर करें। आप इसके दोबारा हम फिटिंग करेंगे। ये अंदर जो आवाज़ आ रही थी इसके अंदर से वाशल थी वो निकली है और इसके अंदर एक स्क्रू निकला है, तो इसको हम लगा कर दोबारा हम टाइट करेंगे। ये देखें एक स्क्रू मिस था, उसको हम ऐड कर लिया साथ। ये स्क्रू उतरा हुआ था, इसको हमने लगा लिया। अब ये हम प्रॉपर टाइट करेंगे। ये अक्सर हमारा एक स्क्रू उतरने की वजह से ये आवाज़ भी आती है, अनबैलेंस भी हो जाता है। अब हम इसको टाइट करके इसको रेडी करेंगे। ये हमारा एक स्क्रू मिस था जो इसके अंदर पड़ा हुआ था, अब इसको हम टाइट करके इसको क्लोज़ कर लेंगे। ये हमारा इतना सा काम है, ये आप घर में भी इजीली कर सकते हैं। इसी तरह हम ये इसका नीडल लगाएंगे जिससे हम साथ इसकी स्पीड को एडजस्ट किया जाता है। इसके बाद फिर हम ये कवर लगाएंगे। ये कवर लगाने के बाद
इसको इसी तरह हम इसकी सेटिंग करेंगे और ये फ्रंट वाले पेच लगाएंगे जिसके साथ हम इसको पकड़ के मूव करवाते हैं। इसके बाद आपने ये फ्रेम टाइट कर लेना है। फ्रेम टाइट करने के बाद इसको आप क्लोज़ कर लेंगे, फिर इसकी पावर लगाएंगे। ये दोनों स्क्रू टाइट कर लिए गए और ये हम इसकी चेक करेंगे आया है, प्रॉपर वर्क कर रहा है। फिर हम एक टेस्ट लैम्प की मदद से इसको चेक करेंगे आया कि ये शॉर्ट तो नहीं है या इसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। कि जब भी हम इसको खोलते हैं तो ये चेक किया जाता है। ये हमारा टेस्ट लैंप है, ये ऑपरेट हो रहा है। ये देखिए ऑपरेट हो रहा है तो हमारा थर्मोस्टेट ठीक काम कर रही है और ये बॉडी के साथ भी चेक कर लिया जाएगा शॉर्ट तो नहीं है। अब हम इसके कनेक्शन करके इसको रेडी कर लेंगे। डियर फ्रेंड्स, इसके बाद फिर हम इसकी पावर वाली केबल लगाएंगे। पावर वाली केबल लगाने के बाद इसका जो है दूसरी चीज़ें लगाकर हम रेडी कर लेंगे। डियर फ्रेंड, इसकी पावर केबल लगा लेंगे। इसके बाद हमने फेस लगा दिया और इंडिकेटर की केबल लगा दी। अब न्यूट्रल लगाकर हम रेडी कर लेंगे। ये एक केबल रह गई है, तो इसको लगाकर हम इसके कवर को क्लोज़ करेंगे और हमारा इतना सा काम है। इसकी जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये थी, इसकी जो नीचे वाली बेस जो बैलेंसिंग रखती है उसका स्क्रू उतरा हुआ था, वो बॉडी के अंदर गिर गया था। उसको हमने खोलकर दोबारा एडजस्ट किया, दोबारा टाइट किया। ये जो लूज़पन था ये ख़त्म हो गया। अब आप इजीली इसको आप चला सकते हैं। ये ज़्यादातर हमारे घर में या इस्त्री गिरने की वजह से आता है या ये ज़्यादा मूवमेंट बच्चे करते हैं हाथ के साथ, उसकी वजह से भी आ सकता है और ये ज़्यादा प्रॉब्लम गिरने की वजह से ज़्यादा आता है। अभी हम ये स्क्रू लगा के इसको रेडी कर लेंगे। डियर फ्रेंड, इसकी फिर हम क्लोजिंग कर लेंगे। इसकी बैक प्लेट लगाएंगे, इंडिकेटर का जो है बल्ब का फ्रेम लगाकर इसको क्लोज लगी। मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे शेयर करता रहता हूँ। एक आयरन जब गिर जाए, इसके 2 टाइप के स्क्रू को आपने टाइट करना होता है, एक एक्सटर्नल को, एक इंटरनल को। और ये करने के बाद आपकी जो आयरन है वो प्रॉपर वर्क करेगी। इसके अंदर जो साउंड था वो ख़त्म हो गया। अब मैंने इसको नॉर्मल रूटीन के मुताबिक इसको चला सकते हैं। और मेरी वीडियो को इसी तरह लाइक कीजिए, इसी तरह वॉच कीजिए। मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे शेयर करता रहता हूँ। थैंक यू।